Call me Bucky Nickens, lucky that I'm innocent. If I didn't have no morals, I'd be menacing. How about nigga rapping conscious, but he ignorant? How he from the hood, but still gon' go legitimate? How he fuck a bunch of bitches, but they still respect the women? He's still rolling in Sonata, he just got the windows tinted. Homie stabbed me in the back, and that can never be forgiven. क्या अपना जो भी कुछ सामान वामान था वो अपनों ने ये वाले होटल से अभी ये वाले होटल में शिफ्ट कर दिया है। यहाँ से अपने थोड़ा ब्रेक पैड का काम करवाने जा रहे हैं मिस्टर डीजे सर के साथ। डीजे सर फोन पे बात कर रहे हैं, आप लोगों को मिला थे डीजे सर से। डीजे सर थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग मी फॉर दिस राइड। तो सर को तो सब लोग जानते ही है, उनको बताने की जरूरत नहीं है। जैसे मैंने आप लोगों को कल भी दिखाई थी उनकी लेजेंडरी बाइक, और बाकी बस अभी उनके साथ जा रहे हैं। इट्स बीन प्लेजर टू राइड विद हिम। चलो कोई नहीं, अभी निकलते हैं यहाँ पे। अभी ये मफ से जो अपने हैंडल पे लगाएंगे अपना हेलमेट, अपना राइनोक्स का बैग अभी लेके चलते। एक और अपने कलीग है उनका वेट कर रहे हैं, उसके बाद निकलते हैं यहाँ से। तो ये अपने डीजे सब तैयार हो गए अपनी लेजेंडरी बाइक के साथ, और हम जा रहे हैं वो गाड़ी में BMW के शोरूम पे अपने पीछे के ब्रेक पैड चेंज करने के वो करने के लिए। हम भी निकल रहे हैं उनके साथ, चलो आगे की अपडेट देते हैं। I ain't looking at the clock, still ballin' like Brian. Yeah, I'm headed to the bus, then I'm ballin' like yeah. I ain't looking at the clock, still ballin' like Brian. Bitch, I get, bitch, I get, bitch, I get hot. ये बॉस राइड स्टोर करके अपने जगह पे आए। कार का और बाइक का सबका काम होता है, बट क्या प्यारा बड़ा सा प्री ओन बाइक्स भी है। ये देखो क्या प्यारा शोरूम है पूरा। आप लोग पहले जाके बाइक के सारे सिनेमेटिक्स देखिए, उसके बाद आप लोगों को बताता हूँ उसके बारे में। Side get a plot that ain't real. Come to my section and flex, we can tell. I got a show and she dipping them nails. I'm flipping my L's, I know they can tell. I did it too major, they hit me for favors. Been him since the cable was cut in the cradle. What's up, only right that I do it colossal until I'm a boss, so they want me to fail. Look, we prevail. Jump on your tail. Know that they talking, they telling them tales. It's not hard to tell, they for the sale. Yeah. Hey, they talk like they got it, but they need to stop it. I'm leading with logic, my heartbeat is frosted. I seen it, got optics, I need it from Shawty. She mean with the top and it's obvious. They need him a target, I'm dodging in darts, making reach for the stars. I'm dumping, I'm forcing the pun off the runs. I'm moving with caution, I'm saucing, my nigga is nothing. From nothing to something they'll never be. Tycoon and I'm Jay with the thizzle face. I'm nothing my section has ever seen. Run the ice so I'm clutch, I don't need a screen. I'm Curry, I spit shit from 30 deep. Do the pin in the pad like a surgery. She be curving you just to flirt with me. Tully talk. Oh, aap dekh lo. One stop destination apne yahan pe to aisa hai nahi. Gujarat mein kahin pe itna bada store to hai nahi. Riding gear yahan pe bikes rakhi hui hai. Ye pre-owned bikes hai. Wahan pe jackets, pe bags, hard boxes. Ye sari pre-owned bikes. Kya pyari lag rahi hai. Aur ye inka logo hai. Boss Rides. Aur ye dekho pyara helmet ka कलेक्शन। मेहुल सर से मिला था, ये भी अपने साथ राइड करने वाला है कल। और एक प्यारी सी चीज मैंने गोप्रो में मैंने बता दिया क्या काट किया था, पर आपको दिखा भी देता हूँ। ये राइड करने आया और हेलमेट भूल के आए। तो इनकी वजह से हम लोग यहाँ पे हेलमेट ले रहे हैं। उन्होंने अपने पास जो MX 700 है वही सेम आप वही ले रहे हो ना, MX 700 ये वाला। ये 400 है क्या? 430 आप नहीं ले रही है? ओके ओके, तो ही इज टेकिंग दैट हेलमेट। उनका शॉपिंग हो गया, अभी जुगाड़ कर रहे हैं बाकी डीजे सर की बाइक। और मेरी बाइक में जो ब्रेक पैड का काम चल रहा है वो अंदर चल रहा है, खत्म करके कहीं पे लंच करने जाएंगे। और ये सारी लाइट्स ये लगवानी है, पर बजट नहीं है अपना यार। क्लियर वाटर या D7 जो भी डेनली मिले वो लगानी है, पर बजट नहीं सेट हो रहा है। देखते हैं कभी होगा तो करवाएंगे, पर मेरे को मन है क्लियर वाटर का। पैसे इकट्ठा करके क्लियर वाटर ही लगाएंगे। काम खत्म हो जाता है तो एक बार दिखा देता हूँ कभी ब्रेक्स कैसे काम कर रहे हैं। एक बार दिखाई देता हूँ आपको अंदर काम चालू हुआ कि नहीं हुआ। भाई अपने नए ब्रेक पैड लगा रहे हैं, और अपने पुराने ब्रेक पैड की हालत देखो कैसी हो गई है, पूरे घिस चुके हैं। कल पूरी राइड में मैंने पीछे के ब्रेक पैड यूज ही नहीं किए थे, और ये नए वाले ब्रेक पैड लग रहे हैं अपने। अभी अपनों ने सस्ता वाला जुगाड़ किया है क्योंकि BMW का बहुत महंगा आता है। सॉरी, यहाँ पे काम चल रहा है तो आवाज थोड़ी आ रही होगी, पर BMW का थोड़ा महंगा आता है, इसलिए हमने EPC के ब्रेक पैड डाले। फिर भी वो 3300 का पीछे का पड़ा है, और आगे के और 10,000 के ब्रेक पैड आते हैं। आप सोच लो कितना खर्चा है हाथी को संभालने का। बस ये लग जाएंगे बाद में। वी आर गुड टू गो फॉर रिंग टच के थी। मैं और डीजे भाई थोड़ा कॉफी ब्रेक चल रहा है, और डीजे भाई उनकी हेल्प कर रहे हैं, और मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ, और वो ट्रायल पे जा रहा है। नेक्स्ट डे कल आने के बाद मैंने कुछ शूट नहीं किया था क्योंकि वी आर हैविंग अवर ओन टाइम। ये रूम था अपने पास कल के लिए, अभी इसकी हालत देखो खराब हो गई है। ये कुछ तो क्या ढो रहे,
मैंने देखा भी नहीं। ये वाला यहाँ पे कपड़े वपड़े और ये गुचन खा रहा है, टॉयलेट यहाँ से गेट है और ये अपना सामान वामान सब रेडी है, अभी निकलना है। तो वी आर ऑल सेट, हमारी बाइक वाइक सब सेट हो गया है देखो। और ये रहा अपना होटल, परसों हम यहाँ रुके थे, आप लोगों को बताया था। बस अभी यहाँ से निकलने का प्लान हो रहा है, आज थोड़ा लेट हो गया, ऑलमोस्ट 9:30 हो गया है। और बस यहाँ से हमारा प्लान है आगे जाने का रामपुर, एक बैच निकल चुका है क्योंकि हमको थोड़ा लेट हो रहा था तो वो लोग आगे निकल गए। अभी हम लोग सब सेट हो गए और निकल रहे, तो अभी हम लोग निकल रहे हैं राइट के ऊपर। ये रही अपनी लाइन पूरी रेडी, ये रही अपनी बीस्ट, थोड़ा लेट हो गया। और ये रही डीजे भाई की बाइक, ये खड़ी है अपनी बीस्ट। अभी आज का प्लान है हमारा जाने का रामपुर, आज रामपुर जाएंगे। देखो पूरा लोडेड अपना जीएस, जैसे मैंने आप लोगों को बताया आज का हमारा स्टॉप था रामपुर, हम लोग निकलने वाले थे, ऑलमोस्ट लेट हो चुका था। और ये विक्रांत भाई है जो अपने को मिले थे, विक्की भाई जो करनाल से आए थे अपने को, तो वो हमारे साथ राइड पे नहीं आए थे, वो खाली मिलने आए थे हम सब लोगों को। तो उनसे बाई करके अभी हम लोग यहाँ से निकल रहे हैं जाने के लिए। और हमारा डायरेक्ट अभी अगला स्टॉप होने वाला है तत्ता पानी, वहाँ पे जाके हम लोग रुकेंगे। उससे पहले हमारे साथ वाले जो थे वो आगे निकल गए थे, वो हमने को धर्मपुर के पास मिलेंगे, वहाँ पे जाएंगे। और वहाँ से हम लोग शिमला का ट्रैफिक बचाने के लिए एक अलग रास्ते से गए थे, क्योंकि शिमला में ट्रैफिक ज़्यादा लगता, तो हम लोग शॉर्टकट और पहाड़ियों वाला रास्ता लेके गए थे। तो ये सब मैं आपको म्यूजिक के साथ दिखाता हूँ, और आपको मिलता हूँ डायरेक्ट तत्ता पानी जहाँ पे था हॉट वाटर स्प्रिंग। ये सब चीज़ें मुझे आप लोगों को बताने बार बार आना पड़ रहा है, क्योंकि ये सब चीज़ें मैंने गोप्रो में बात करी थी। तो अभी हम लोग यहाँ पे धर्मपुर पे रुके हुए हैं, ये अपनी बाइक्स और ये गैंग, और डीजे भाई और विजय भाई आगे पेट्रोल भरवाने रुके 2 किलोमीटर आगे, तो अभी उनका वेट हो रहा है। बाकी ये जो पहला बैच सा निकल गया था वो लोग अपने लिए यहाँ पे वेट कर रहे थे धर्मपुर में। बाइक खतरनाक परफॉर्म दे रही है और मज़ा आ गया, ये रास्ते बहुत ही कर्वी है, थोड़े डेंजरस है बट इट्स गुड। बाकी ये सब लोग की एज देख के लगता नहीं है कि इतने खतरनाक राइडर हो गए, सब खतरनाक चला रहे बाइक। मैं सबसे लास्ट में रह रहा हूँ, बाकी सब तो खतरनाक चला रहे हैं लोग तो। ये कुछ छोटा सा गांव या ऐसा कुछ था, यहाँ से अपने को लेना था लेफ्ट, देखो यहाँ पे ऐसे हमको लेफ्ट लेना था, हमको शिमला का ट्रैफिक को अवॉइड करना था। तो ये यहाँ पे प्रीत भाई और वो लोग रुके थे अपने लिए, अभी यहाँ से अपने को लेफ्ट लेना था। विजय भाई और डीजे भाई आगे निकल गए और हम लोग यहाँ से लेफ्ट लिया था तत्ता पानी जाने के लिए, और अपना शिमला वाला रूट को बाईपास करने के लिए। और ये वाला पहाड़ियों वाला रास्ता था, पतली सड़कें और पहाड़ियाँ, यही रास्ता था। और तत्ता पानी तक हमने यही रास्ता पकड़ के रखा, बीच बीच में हमको बहुत तकलीफ हुई, रास्ता भटक चुके थे पूछ पूछ के लोकल्स को, क्योंकि गूगल बहुत सारे अलग अलग रास्ते दिखा रहा था, और लोगों को पूछ पूछ के हम ये रास्ते से वहाँ तत्ता पानी तक पहुँचे। वी हैव रीच्ड यहाँ पे हॉट स्प्रिंग्स, और यहाँ पे नेचुरली हॉट स्प्रिंग वाटर का पूल है, वहाँ से ऊपर से पानी आता है यहाँ से ताकि यहाँ पे जाता है। और बाकी व्यू देख लो आप, क्या प्यारा सा व्यू है। और अभी हम लोग जा रहे हैं हॉट स्प्रिंग वाटर जहाँ पे है, आता है वो पूल के अंदर नहाने के लिए, देखते हैं मजा आएगा। मेरा फर्स्ट टाइम होगा हॉट वाटर स्प्रिंग, मैंने आज तक गया नहीं हूँ, दिस इज गोइंग टू बी माय फर्स्ट टाइम। अपनी बाइक आ चुकी है, सबकी बाइक, दो बाइकें वहाँ खड़ी है और दो बाइकें आई नहीं है, वो लोग अलग रास्ते चले गए थे, शायद वो आ रहे हैं। तो अभी यहाँ पे थोड़ी देर रिलैक्स करेंगे, उसके बाद अपने आगे बढ़ेंगे। अभी हम लोग यहाँ पे हॉट स्प्रिंग में आ गए थे, ये रहा हॉट स्प्रिंग, यहाँ पे हमने अपना काम खत्म कर दिया और ये सब लिखा हुआ है कि इसकी वजह से क्या क्या होगा, पॉज करके आप देख लेना। बाकी डीजे सर मजा आया, आराम हो गया ना। कल का जो बचा था वो निकल गया, मतलब क्या हम लोग जो आराम करे बिना निकले थे तो थकान थी वो चली गई सब। और ये व्यू देख लो आप यहाँ से, ये नेचुरल हॉट स्प्रिंग वाटर है, यहाँ पे निकलता है पूरे गांव में, यहाँ पे तत्तापनी नाम है ये गांव का। और हॉट स्प्रिंग रिजॉर्ट में हम लोग अभी रुके हैं, यहाँ पे लंच वंच करके निकल जाएंगे हम लोग। बाकी ये प्यारा सा व्यू, को बादल देखो कैसे आ रहा है। चलो अभी यहाँ पे लंच वंच करेंगे और बाद में निकलेंगे, मेरे ख्याल से ये सब भी गर्म पानी लग रहा है।
नीचे जो जा रहा है, मैं ऐसा सुनने में आया कि 150 मीटर नीचे से ये गर्म पानी निकलता है। तो बस अभी लंच वंच करेंगे यहाँ पे और निकलेंगे। One hour later. तो अभी ऑलमोस्ट 4 बज गए, यहाँ से निकलने का टाइम आ गया और सब लोड कर दिया अपनी बाइकों को। और ये देखो पूरा कैसा सेटअप, इतनी सारी GS है एक साथ, GS आपका आशीर्वाद रहा तो 100%। और बाकी 2 GS है इधर, ये लोग यहीं पे रुकने वाले हैं। सर सी यू समडे। समडे नहीं, विल मीट हम चंडीगढ़ पर, आप तो नहीं हो ना। अरविंद बाकी सर भी, नाइस टू मीट यू सर। ये 2 बाइक यहाँ पे रुक रही है, जैसे बोला ये 2 सर यहाँ पे रुक जा रहे हैं, बाकी हम लोग आगे जा रहे हैं। और ये लोग कल यहाँ से वापस चंडीगढ़ चले जाएंगे। ये लोग हम लोगों को खाली छोड़ने आए थे, यहाँ तक सी ऑफ करने आए थे। चलो निकलते। Call me Bucky Nick, it's lucky that I'm innocent. If I didn't have no morals, I'd be menacing. How about nigga rapping conscious but he ignorant? How he find the hood but still gon' go legitimate? How he fuck a bunch of bitches but they still respect the women? He's the rolling, it's another, he just got the windows tinted. Homie stab me in the back and neck, can never be forgiven. And my palms been itching, man, I like your superstition. You can't have my phone number, let's be running up the digits. Let me meditate. तो हम लोग रामपुर पहुंच चुके हैं, थोड़ा अंधेरा हो गया। ये देखो बाइक यहाँ पे पार्क है, 2 बाइक है यहाँ पे पार्क है, और 2 बाइक है यहाँ पे पार्क है। सामान वामान उठाया हुआ है मैंने, लेके ऊपर जाना है। और वो है राजा का महल, और ये एक पार्ट में महल है और एक पार्ट में राजा रहते हैं, मतलब पूरा महल है और 2 एक पार्ट में राजा रहते हैं। तो बस अभी चलो फटाफट थक चुके हैं, अंदर चलते हैं। और प्रॉपर्टी बढ़िया लग रही है, ये देखो महल के अंदर बनाई हुई है। ये देखो क्या प्यारा है, चढ़ के जाना है भैया, लिफ्ट नहीं थी पहले के जमाने में, तो चढ़ के जाना पड़ रहा है। 2 माला देख लेते कहाँ पे। अपने पहुंच चुके हैं रामपुर आज, अभी तो अपने रूम में आ चुके हैं। पीछे टॉयलेट दिख रहा है, और मेरे रूम की हालत देखो, पूरा रूम फैला हुआ है सामान से। और सेफली तुम्हारा भाई आ चुका है, ठीक है। ये देखो इधर भी सामान, सब जगह सामान ही सामान है। और एक प्यारा सा प्रॉपर्टी है, दिखाता हूँ मैं आपको, एक प्यारा सा नहीं अच्छा प्यारा सा है। ये देखो, तो अभी हम रामपुर में हैं, कल से एक्चुअल एडवेंचर चालू होने वाला है। मिलते हैं आप लोगों को कल सुबह।